हाय फ्रेंड्स, इजी न्यूज़ के चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, अभी तक आप इजी न्यूज़ के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही प्रेस करें बेल आइकन न्यू अपडेट वीडियो पाने के लिए। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे अक्सीरे सुआल कफ सिरप के बारे में। फ्रेंड्स, जैसे कि मैं बताना चाहता हूँ कि बदलते मौसम में अक्सर हमें नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, चेस्ट प्रॉब्लम और बहुत सारे तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। इसे कैसे दूर किया जाए उसे हम बात करेंगे इजी न्यूज़ के चैनल में। फ्रेंड्स, जैसा कि मैं बताना चाहता हूँ कि ऑक्सीरे सुआल सिरप जो कफ रेमेडी है, इफ़ेक्टिव फॉर कोल्ड कफ एंड आल्सो क्लियर थ्रोट फ्रॉम चेस्ट। तो चलिए मैं बताता हूँ इसे कैसे लेना चाहिए। बताना चाहता हूँ कि शरबत अक्सीरे शुआल जो कफ रेमेडी है और काफ़ी इफ़ेक्टिव है। जैसे वो बदलते मौसम में बहुत सारे साइनस प्रॉब्लम, कफ, नज़ला और बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं, उसको कैसे दूर किया जाए। अक्सर देखते हैं कि जब मौसम करवट लेता है दोस्तों, तो बहुत सारे प्रॉब्लम क्रिएट होना शुरू हो जाता है। शरबत अक्सीरे शुआल कफ रेमेडी है जो इफ़ेक्टिव फॉर कोल्ड कफ एंड आल्सो क्लियर पीगम फ्रॉम चेस्ट और थ्रोट, ये सब के लिए ये बहुत ही मुफीद है और बहुत ही अच्छे तरीके से फ़ायदा करता है दोस्तों। तो चलिए इसके डोजेज का, जैसा कि मैं बताना चाहता हूँ कि इसका डोजेज जो बच्चे को 5 से 7 ml दिया है, जैसे कि यहाँ दिया हुआ है, और बड़ों के लिए 1 से 2 चम्मच देना है। दिन में 3 बार इसको लेना है दोस्तों। तो काफ़ी आपको रिलीफ मिलेगा और इसे गर्म पानी के साथ अगर आप लेते हैं तो और काफ़ी फ़ायदा पहुंचाएगा दोस्तों। जैसे कि मैं बताना चाहता हूं कि ये एक यूनानी प्रोडक्ट है जो सदर लेबोरेटरीज का बनाया हुआ है और ये काफ़ी इफ़ेक्टिव है। जो इसकी मैक्सिमम रिटेल प्राइस की बात की 2020 तक आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो बेहतर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये 100 ml में बना हुआ है दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ कि ये टोटल यूनानी प्रोडक्ट है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और इसे गर्म पानी के साथ लेंगे तो काफ़ी आपको बेनिफिट और भी मिलेगा दोस्तों। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा, आप लाइक करें, शेयर करें और आगे जानने के लिए इजी न्यूज़ के चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।